अब आराम से चोरी करेंगे। बिल्लू, हाय मालिक, क्या आवाज लग रही है? जाके देखता हूँ। चलो सब लोग। ये क्या हुआ मालिक? चोर आया है बिल्लू, तुम चोर के ऊपर नजर रखो और इन लोगों से इसकी मास्टर चाबी लाने के लिए कहो, ठीक है? ठीक है। चाबी तो यही है, बस एक बार पकड़ में आ जाए। आ गई। इधर देख सस्ते चोर। आलू कौन चुराता है बे? चलो तमाचा खाओ। क्या चोर बने